Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. नमस्कार दोस्तों, आप लोगों को कंप्यूटर ज्ञान चैनल में स्वागत है। मैं आज आपको एक ऐप के बारे में बताऊंगा जिससे आपकी मोबाइल की स्क्रीन एक तो फास्ट काम करेगी। जो धीरे धीरे काम कर रही है या स्क्रीन नहीं मान रही है तो वो फास्ट काम करेगी। तो आपको उस ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड करना होगा। मैं आपको प्ले स्टोर में लेके चलता हूँ। नाम इसका टच स्क्रीन रिपेयर, ये रही ऐप। ये मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखी है, तो आपको ये ऐप इंस्टॉल कर लेनी है प्ले स्टोर में जाके। इसको फिर ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद में यहाँ पे ये खुल के आएगा, तो यहाँ पे आपको स्टार्ट कर देना है। मैंने पहले से इंस्टॉल कर रखी है तो ये आ रहा है, आपको स्टार्ट कर देना है। फिर आपको ओके कर देना है। थोड़ी देर टाइम लेगा ये। फिर यहाँ पे क्लिक कर देना आपको। शायद 3 या 4 बार होगा फिर भी, और आपकी स्क्रीन बहुत ही फास्ट चलने लग जाएगी। या स्क्रीन रुक रुक के चल रही थी, वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी इस ऐप से। फुल फ्री ऐप है जिसका मैं प्रैक्टिकल पूरा करके बताऊंगा आपको। सैंपल 3 है, मेरे हिसाब से ये लास्ट होना चाहिए। कभी इसमें 4 बार होता है, कभी 3 बार होता है। पहले मैंने यूज किया था, ज़्यादा टाइम नहीं लगा था। ये हो रहा है, ये देखिए। आपके जो भी एंड्रॉइड वर्जन है वगैरह, सैमसंग का मेरा मोबाइल है, उसमें वो आ जाएगा। कैलकुलेटिंग तो टाइम ले रहा है। ये ऐप बिल्कुल फ्री है, आप प्ले स्टोर से आराम से डाउनलोड कर सकते हो। तो ओके, देखिए ये अब ये हो गए। अब आपको इतना ही काम करना है। फिर आपको यहाँ बैक आ जाना है। फिर आपकी ऑटोमेटिक आपकी स्क्रीन फास्ट चलने लग जाएगी। तो मैं आपको एक बार इस ऐप के बारे में कुछ जानकारी दे देता हूँ। ये ऐप है, इसकी रेटिंग 3 है। 1 मिलियन से ज़्यादा लोग इसको डाउनलोड कर रखे हैं और ये बहुत ही बढ़िया। आप इसको प्ले स्टोर में जाके जानकारी ले सकते हो। ये आपकी स्क्रीन को बहुत ही फास्ट कर देगा। इसमें अपडेट आता रहता है और इसे अपडेट करते रहिए, जिससे आपकी स्क्रीन बहुत ही फास्ट हो सकती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे, जिससे आपको हर नोटिफिकेशन मिले।